तो बिहारी उसको बोलते पांच कितना बड़का मुदीर हो गया है तू, दूगो कनवा के नीचे लगाएगा नू तार खोपड़िया घूम जाये जानला। नो नो कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे। You don't know how to drive. नहीं ड्राइव, आई ड्राइव। Why you don't drive here? माई लाइसेंस नो ड्राइव, नो लाइसेंस। Hello guys, my new vlog. Please to channel my Sakrapara. Sacrifice. हेलो। You want to go? आई गो। You want to go country? आई गो कंट्री। Why? नो सी नो कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे। You don't know how to drive. नहीं ड्राइव, आई ड्राइव। Why you don't drive here? माई लाइसेंस नो ड्राइव, नो लाइसेंस। बंगाली को जाके बोलो ना कैसे है भाई, वो बोलता है हाँ भाई साहब हम ठीक है, हम तुमको 2 बार सलाम को रहा, तुम जवाब नहीं दिया, तुम सुना नहीं है, तुम बुरा आदमी है। तो बिहारी उसको बोलते पांच कितना बड़का मुदीर हो गया है तू, दूगो कनवा के नीचे लगाएगा नू तार खोपड़िया घूम जाये जानला। केरला वाला आके बोलता है ऐसा मत करो, इधर कंपनी में अभी बहुत गड़बड़ी चल रही है, थोड़ा मिस्टेक होगा तो कंपनी घर भेज देगा, तुमको घर भेजेगा तो उधर घर में कान काई से कहेगा जी। पठान बोलता है आगे ये लोग को अल्लाह ताला पे भरोसा नहीं है, ये लोग मुनाफिक है, अल्लाह ताला का जिक्र करो फ्रेंड, इधर अच्छे से काम करो ईमानदारी से, तुम्हारा रोज किधर भी नहीं जाएगा, ये फालतू का बात।